ये लड़का कपड़ा निकालने के लिए अलमारी खोलना है। तो अलमारी में एक लड़की बैठी हुई कुछ दिखाती है कि आपकी पत्नी का बॉयफ्रेंड बेड के अंदर है। फिर यह लड़का अपनी पत्नी को बोल लेता है कि तुम यहां से हटो, मुझे कुछ सामान निकालना है। फिर यह लड़की बोलती है कि इसमें ऐसा कुछ नहीं है और बहुत सारा सामान फैला पड़ा है, तुम बाद में निकाल लेना। तो फिर लड़का बोलता है कि नहीं, मुझे अभी सामान निकालना है, तुम यहां से हटो। फिर यह लड़का बोलता है कि मुझे पता है कि तुमने इसके अंदर अपना बॉयफ्रेंड छुपा रखा है। अगर आप श्री कृष्णा के सच्चे भक्त हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करें। फिर यह लड़का उस बॉयफ्रेंड को बोलना है कि तू खुद ही बाहर आ जाएगा या मैं ही तुझे निकालूं। फिर यह लड़का बेड को खोल। फिर यह लड़का बेड को खोलकर उसे बॉयफ्रेंड को बाहर निकलता है।